हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका द इंजीनियर एडवाइस चैनल में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा स्मोक डिटेक्टर टेस्टर के बारे में। जैसे कि आपको पता ही है, फायर अलार्म सिस्टम की ट्रेनिंग चल रही है ऑलरेडी। जितनी भी वीडियोस हैं फायर अलार्म सिस्टम की, उनका वो जितनी भी वीडियोस हैं वो मेरे चैनल पर पड़ी हैं और उम्मीद है उनमें से आपने काफ़ी वीडियोस देखी भी होंगी। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है फायर अलार्म सिस्टम की, वॉस जेंट विजिल ऑन फायर अलार्म सिस्टम की, तो उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तकरीबन 37-38 वीडियोज़ हैं, आप वो देख सकते हैं। कंप्लीट ट्रेनिंग है। और उससे पहले मैं आपको इसको बताने से पहले आपको कह दूं कि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और पसंद आए तो आप इसको शेयर ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं स्मोक डिटेक्टर। जैसे कि आपने पहले की वीडियो में देखा है, जैसे डिटेक्टर होता है ये, ठीक है। तो इसमें कोई स्मोक आता है डिटेक्टर के अंदर तो ये ट्रिगर्ड हो जाता है, फायर अलार्म सिस्टम आ जाता है। तो ये जो डिटेक्टर है हमारा, ये हमारा हीट प्लस स्मोक दोनों है। हीट भी लेता है, स्मोक भी लेता है। तो अब इसमें स्मोक आएगा तो हमारा फायर अलार्म सिस्टम ट्रिगर्ड हो जाएगा। तो मैं आज बात कर रहा हूँ स्मोक डिटेक्टर की, स्मोक डिटेक्टर टेस्टर की। तो क्या होता है जनरली, अगर हमें फायर अलार्म सिस्टम टेस्ट करना होता है, जैसे डिटेक्टर की टेस्टिंग करनी होती है कि उससे डिटेक्टर से फायर अलार्म ट्रिगर्ड हो रहा है नहीं हो रहा है, तो हमें इस स्मोक डिटेक्टर की ज़रूरत पड़ती है। तो आप देख रहे होंगे ये स्मोक डिटेक्टर है, स्मोक डिटेक्टर टेस्टर की ज़रूरत पड़ती है। स्मोक डिटेक्टर टेस्टर है ये, ठीक है, फॉर फंक्शनल टेस्टिंग ऑफ स्मोक डिटेक्टर्स। देखिए, स्मोक डिटेक्टर टेस्टर फॉर फंक्शनल टेस्टिंग ऑफ स्मोक डिटेक्टर। ये जो है एक आप कह सकते हैं कि एक्सट्रीमली फ्लैमेबल एक ये स्मोक डिटेक्टर टेस्टर है। ये देखिए, इसमें आग भी लग सकती है, फायर भी आ सकता है, आग भी लग सकती है अगर आप इसको स्प्रे करेंगे तो देखिए क्या होता है। क्या, जैसे ये डिटेक्टर है, ठीक है, हमें टेस्ट करना होता है इस स्मोक डिटेक्टर टेस्टर से। तो हम क्या करते हैं, देखिए अभी ये जो है ये इसके अंदर है, आपको ये दिख रहा होगा, ठीक है। तो इसके कॉर्नर पे मारते हैं, यहाँ पे जहाँ ब्लैक है इस तरफ, ताकि ये अंदर चला जाए, ठीक है। इसके अंदर एक सेंसर लगा होता है, ऐसे मारते हैं, एक तरफ से मार दें, चाहे यहाँ से मार दें ऐसे, तो फायर आ जाता है। इससे जो है फायर अलार्म ट्रिगर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो ये जनरली हम बहुत से लोग क्या करते हैं कि फायर अलार्म टेस्टर के लिए फायर अलार्म अगर उनको टेस्ट करना होता है तो डिटेक्टर पे क्या है, लाइटर यूज़ कर लेते हैं। क्या, और कोई अदर सोर्स यूज़ कर लेते हैं स्मोक देने के लिए, हीट देने के लिए। तो वो बिल्कुल गलत तरीका होता है। उससे क्या होता है कि डिटेक्टर जो है वो ख़राब होने के उसमें चांसेस होते हैं। जैसे कि ये डिटेक्टर है, ठीक है, अगर मैं ऐसे पकड़ूँ, यहाँ से आप अगर लाइटर देते हैं यहाँ से, तो ये ना ये हिस्सा जल जाता है, ब्लैक हो जाता है यहाँ पर। इसके अंदर एक सेंसर लगा होता है, देखिए आपको यहाँ पर ब्लैक दिख रहा होगा, ये इसके जलने के चांसेस भी होते हैं, ठीक है। तो उससे क्या होता है, आपका डिटेक्टर जो ख़राब हो सकता है। क्योंकि और ये डिटेक्टर बहुत कॉस्टली होता है। तकरीबन अगर मैं सऊदी अरेबिया हूँ तो मैं अगर इस डिटेक्टर की बात करूँ तो ये डिटेक्टर है मेरा OSCOR-HS, ड्यूल ऑप्टिकल हीट सेंसर है, ठीक है, ड्यूल ऑप्टिकल हीट सेंसर है, ठीक है। तो तकरीबन ये 250 रियाल के रेंज में आएगा। करीबन इंडिया की बात करूँ तो तकरीबन ये 5000 की रेंज का है, ये एक डिटेक्टर 5000 रुपये का इंडिया के, ठीक है। क्योंकि जेंट विजिल ऑन है और काफ़ी महंगी डिवाइसेस आती हैं। तो अगर हम इतनी महंगी डिवाइस ले रहे हैं और अगर उनकी टेस्टिंग करना हो तो हम इस स्मोक डिटेक्टर टेस्टर को खरीद सकते हैं, ठीक है। और ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता है, ईज़िली मार्केट में मिल जाता है, आप इजीली मार्केट में इसको ले सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको आज तो ये स्मोक डिटेक्टर टेस्टर के बारे में बता रहा था। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और आपको अगर ये वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और जिससे आपको आने वाली वीडियो मिलती रहे। साथ में घंटी का बटन भी आप उसको भी दबा दें। तो दोस्तों,
और आपने मेरी पहले की वीडियो नहीं देखी है फायर अलार्म सिस्टम की, उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से देख सकते हैं। तो आगे तक के वीडियोज़ के लिए थैंक यू सो मच।